अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल और आसाऑफिशियल। आज मैं लाई हूँ नई रेसिपी ऑनियन चटनी। बहुत ही इजी बनती है। देखिए कितनी खूबसूरत है और टेस्ट में भी बहुत ही अच्छी है। इजी आप घर पे बना सकते हैं, रोटी में या डोसे में, इवन हम चावल में भी इसको खा सकते हैं। चलिए हम लोग इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए ये सारे इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले प्याज मैंने लिया है, ऑनियन मैंने मीडियम साइज़ के 2 लिए हैं और मैंने लिए है मिर्च, इसको मैंने 5-6 लिए हैं। टमाटर मैंने लिया है 1, deseeded किया है, उसके सीड्स जो है मैंने निकाल दिया है। सॉल्ट टू टेस्ट, जीरा पाउडर मैंने लिया है जो ऑलरेडी मैंने घर पे बना था, और लहसुन मैंने लिया है 5-6, हींग मैंने ली है थोड़ी सी, करी लीव्स एंड राई मैंने ली है एंड एक हरी मिर्च ली है बस। सबसे पहले हम लोग पैन को हीट कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालने के बाद जो चिल्लीज़ हैं, रेड चिलीज़, इसको हम लोग थोड़ा सा सौते कर लेंगे, बहुत ही थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद हम लोग इसमें जो है अनियंस ऐड करेंगे। अनियंस को भी हम लोग सिर्फ सॉफ्टन होने तक ही इसको फ्राई करेंगे। ये 2 ऑनियंस हैं, इसको आप किसी भी शेप में काट सकते हैं क्योंकि इसको हम लोग पीसने मिक्सर पे ही डालने वाले हैं। ऑनियन सॉफ्ट होने के बाद मैंने यहाँ पे लहसुन ऐड किया है, 5-6 है, डिस्क्रिप्शन में मैं डिटेल्स दे दूंगी। इसको भी थोड़ा सॉफ्ट होने के बाद देन वी विल टमाटर को हम ऐड करेंगे। अभी डीसीडेड टमाटर मैंने ऐड किया है, 1 टमाटर। नेक्स्ट हम इसमें सॉल्ट अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट हम लोग इसी में ऐड कर देंगे। इसको सिर्फ 2 मिनट तक फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। देन हम लोग इसको मिक्सर ग्राइंडर पे डाल के नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। ठंडा होने के बाद मैंने सारा ये मिक्सर ग्राइंडर पे डालूंगी और इसके बाद हम लोग इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच आमचूर पाउडर, 1 चम्मच कोरिएंडर पाउडर, और मैंने जीरा पाउडर ऐड किया है 1 चम्मच। इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। देखिए ऐसे लगेगा फाइन पेस्ट, थिक ही पेस्ट रहेगा। इसको हम लोग निकाल लेंगे। थर्ड प्रोसेस है, इसका हम लोग तड़का बनाएंगे। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है, आप ज़रूर से बनाइए इसको। इसके लिए मैंने एक पैन छोटा सा लिया है, उसमें 1 चम्मच के करीब मैंने ऑयल डाला है बस। मस्टर्ड सीड्स मैंने ऐड किया है इसमें, राई, एंड थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड किया है करी लीव्स, एंड इमीडिएटली थोड़ा सा हींग मैंने ऐड किया है, बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। एंड हरी मिर्च, ग्रीन चिली मैंने 1 लिया था, उसके 2 पीस किए हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स होने के बाद अभी हम लोग जो हमारा जो चटनी, ऑनियन चटनी है, इस पे हम ये तड़का डाल देंगे। बस ऑनियन चटनी रेडी हो गई है हमारी। इसको हम अच्छे से मिक्स भी कर सकते हैं। मैंने डाल दिया सारा तड़का। देखिए ऑनियन चटनी अच्छे से रेडी हो गई है, बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसको किसी में भी खा सकते हैं, रोटी या डोसा में, बहुत ही अच्छी बनती है। आप भी मेरी रेसिपी ट्राई कीजिए। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बी सेफ एंड अल्लाह हाफिज़।